6 बातें जो आपको लोगों को कभी नहीं बतानी चाहिए। नंबर 1, अपनी योजनाओं के बारे में लोगों से बात न करें, वे आपकी योजनाओं को नष्ट कर देंगे। नंबर 2, लोगों को अपनी कमजोरियां न बताएं, वे उन्हें आपके खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। नंबर 3, लोगों को अपनी असफलताओं के बारे में न बताएं, वे हमेशा आपको असफल मानेंगे और आपको कभी अवसर नहीं देंगे। नंबर 4, लोगों को अपने अगले बड़े कदम के बारे में न बताएं, चुपचाप आगे बढ़े, कार्रवाई करे और अपने परिणामों से उन्हें चौंका दें। नंबर 5, लोगों को अपने रहस्यों न बताएं, केवल एक मूर्ख ही रहस्यों का खुलासा करता है। नंबर 6, लोगों को अपनी आय या आय के स्रोत के बारे में न बताएं, हमेशा उन्हें हैरान करने का मौका दें।